गाइस आज हम जानने वाले हैं कि प्ले स्टोर में सबसे ज़्यादा डाउनलोडर्स किसके हैं। जहाँ की हमने माइनक्राफ्ट, फ्री फायर और पबजी के डाउनलोडर्स देखे हैं तो हमारा फ्री फायर जीत चुका है, क्योंकि फ्री फायर के 1B+ हैं, पबजी के 10M+ और माइनक्राफ्ट के एक में 100M+ थे और एक में जो रियल है जिसको मैंने भी डाउनलोड किया उसके 10M+ थे। क्योंकि माइनक्राफ्ट को प्ले स्टोर से कोई डाउनलोड नहीं करता, ये तो सभी जानते हैं। तो अब हम देखते हैं सबवे सफ़र के कितने डाउनलोड है। दोनों के डाउनलोडर्स देखे जाए तो एक के 1B+ है और फ्री फायर भी इसके टक्कर का हो सकता है। ये तो कभी हमने सोचा ही नहीं था, क्योंकि सबवे सफ़र एक बार इतना चला था कि इसको सब डाउनलोड किया, लेकिन फ्री फायर अभी तो इंडिया में बहुत चला है, ये तो सभी जानते हैं। लेकिन सबवे सफ़र के टक्कर का हो सकता है, ये तो हमने नहीं सोचा था। तो अब हम दूसरे को चेक करेंगे कि उसके कितने डाउनलोडर्स हैं नेक्स्ट वीडियो में।